हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू व्हील्स फ्रॉम हिल्स। और आज का कुछ इतना प्लान हमारा है तो नहीं प्लान, बट सोचा कि अगर इधर आया ही हूँ मैं टनकपुर की साइड तो आप लोगों को थोड़ा सा नेचुरल ब्यूटी और हमारी जीटी की ब्यूटी दोनों ही दिखा दूँ। तो ये देख लीजिए कैसी लग रही है ये गाड़ी, सुंदर। ये देखिए हर तरफ से क्या व्यू है इसका, परफेक्ट, एकदम रोबस्ट बुलडॉग जैसी। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे। यहाँ देख सकते हैं इसके डिस्प्लेज। अब सुनिएगा इसके बाद। तो हमारा प्लान कुछ ऐसा है कि हम सोच रहे थे कि अगर टनकपुर आए हैं तो आप लोगों को भी यहाँ से शो कर लें कि यहाँ से शारदा नदी जाती है जिसको काली नदी भी बोलते हैं, और NHPC है यहाँ, काफ़ी बड़ा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वो। तो आई जस्ट थॉट कि आप लोगों को वो भी दिखा दें। और साथ ही यहाँ पे एक ब्रिज है जिसको पार करते ही आप नेपाल में पहुँच जाते हैं। तो बेसिकली एक तरीके से इंटरनेशनल बॉर्डर भी है यहाँ पे नेपाल और इंडिया का। तो उत्तराखंड से लास्ट टाउन है, इधर से आप नेपाल की तरफ जा सकते हैं। मैं आपको शो करता हूँ यहाँ पे। ये देखिए यहाँ से भी है एक रास्ता और एक रास्ता है आगे से। तो ये जो शारदा नदी है इसमें NHPC बना हुआ है, मतलब उनका एक यहाँ पे पावर प्लांट है, हाइड्रो पावर प्लांट। और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ से एक नहर निकलती है जो फिर नीचे यूपी की तरफ जाती है। ऐसा काफ़ी नहरें निकालते हैं लोग शारदा में से काट के। तो मैंने सोचा आपको थोड़ा सा बाइक भी दिखा देंगे और उत्तराखंड की ब्यूटी भी। तो इन दोनों चीज़ों की यहाँ कमी नहीं है, आप चाहे यहाँ पे नदी नहरें देखना चाहे या पहाड़। एक्चुअली अभी इशू हो गया, मैं थोड़ा पीछे भी रिकॉर्डिंग कर रहा था और देखा कि माइक ढंग से कनेक्टेड नहीं है। तो हम काफ़ी देर तक ढूंढते रहे कि क्या इशू है। फिर वो देखा लास्ट में कि जो अडेप्टर है उसमें माइक इंसर्ट तो था, बट जो कनेक्टर जैक था उसमें अच्छे से नहीं कनेक्ट था। तो इसलिए पीछे भी हम आपको शो करने वाले थे कि दूसरा रास्ता यहाँ से जो लेफ़्ट को कटता था, पीछे था एक, मैं अभी आपको वीडियो में शो कर दूंगा। तो वहाँ से ऊपर पहाड़ की तरफ चले जाते हैं चंपावत को, और इधर आ जाते हैं ये नेपाल की साइड। तो आप देख सकते हैं ये रही शारदा नदी। और वो नदी के उस पार जो आप देख रहे हैं वो पूरा नेपाल है। ब्रेकर्स काफ़ी मिलेंगे। वो देखिए दूर डिस्टेंस में, आई डोंट नो अगर आप देख पा रहे होंगे कि नहीं, वो है NHPC का ब्रिज, और हम लोग बैराज भी बोलते हैं जिसे। तो यहाँ कुछ ऐसे प्लान करके आना नहीं हुआ, ज़्यादा दूर नहीं था, तो हम लोग बस दूसरी गाड़ी की सर्विस करने के लिए देने आए थे। तो हमने कहा क्यों ना यहाँ तक घूम भी आए। तो जस्ट रैंडम राइड है। स्पीड ब्रेकर्स बहुत मिलने वाले हैं। तो अभी तक जो वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी जिसमें अनफॉर्चुनेटली आवाज़ नहीं आ पाई, मैं उसमें काफ़ी चीज़ें बता रहा था गाड़ी से रिलेटेड, जैसे इसके टॉप के बारे में जो बहुत
क्लियरली फील कर सकते हो उस एनर्जी को, उस पावर को जब आप इसका थ्रॉटल पुल करते हो। तो बेसिकली इसमें अराउंड 52 किलो न्यूटन का टॉर्क है, जो कि रफली आपका 350 क्लासिक से डबल है। क्लियरली आप इसको जैसे चलाओगे आपको पता चल जाएगा कि वो टॉर्क से जस्ट नंबर है या क्या फील आता है। बहुत क्लियरली ऐसा लगता है गाड़ी आपको बिल्कुल खींच के रगड़ के ले जा रही हो, बिल्कुल पुल करके। और दूसरी अमेजिंग चीज़ है इस गाड़ी के बारे में, वो है इसके ब्रेक्स। दे आर जस्ट अमेजिंग। मतलब इतनी भारी गाड़ी है और इतनी पावरफुल गाड़ी है, तो ब्रेक्स भी उतने ही अमेजिंग है। तो ये दो चीज़ें तो इस गाड़ी की बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छा प्रोज है। तो यहाँ देखिए, यहाँ टूरिस्ट भी काफ़ी आते रहते हैं। थोड़ा सा मैं आपको क्लोज से शो करता हूँ, फिर उसके बाद आई थिंक ये बहुत सेंसिटिव जोन है, तो हम लोग यहाँ से ज़्यादा डिटेलिंग शो नहीं कर पाएंगे। बट देखिए, यहाँ से आप इजीली जा भी सकते हैं नेपाल को। यहाँ से रास्ता आगे से थोड़ा सा चेकिंग होती है, गाड़ी पार्क कर सकते हैं और फिर उधर जाके मंदिर है और नेपाल के गांव लग जाते हैं। तो ये है ये पूरा रीजन। हाँ, तो ये देख लीजिए क्या बढ़िया नज़ारा है उत्तराखंड में रहने का। और यहाँ पे होने का यही फ़ायदा है कि आप लोग को हर दूसरी तीसरी जगह कुछ ना कुछ बढ़िया सी नहर, झील या ऐसी नेचुरल ब्यूटी दिखती रहेगी। मतलब आपको आराम से पीस की तो पक्का गारंटी है कि आप अगर उत्तराखंड में रहते हैं या आए हैं तो विद गारंटी आपको पीस ज़रूर मिलेगा, और थोड़े से हॉर्न भी। आई थिंक प्लान तो ऐसा है कि जीटी को हम यहाँ से चढ़ाएंगे। देखिए, अगर 615 चढ़ सकती तो कौन सी गाड़ी चढ़ेगी। तो देख लिया कितना स्मूथली चढ़ गई। सफ्टी है, ये नहीं चढ़ेगी तो कौन सी चढ़ेगी। तो फ्रेंड्स, ऐसा है कि ये रास्ता यहाँ से चला जाएगा आपका पहाड़ की तरफ, चंपावत या फिर पिथौरागढ़। और ये अब हम आ रहे हैं इधर खटीमा की साइड। मतलब थोड़ा और प्लेन्स क्या है। फ्रेंड्स, इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं और वापस चलते हैं अपने घर की तरफ। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। और जो भी आप जीटी के बारे में जानना चाहते हैं या किसी और गाड़ी के बारे में, प्लीज़ नीचे कमेंट करके हमें बताइए, हम श्योरली उसको भी कवर करेंगे। थैंक यू।